So having talked about the BFS algorithm and its applications, let us come back to our ST connectivity question. Recall that the question whether or not there exists a path from S to T in a given graph can be answered by determining the connected component containing S. Why so? Because S has a path to every node that belongs to its connected component, and it does not have a path to any other node. All right? So if T belongs to the connected component containing S, then there exists an ST path, otherwise there is none. Remember that we talked about a generic algorithm for determining the connected component of S, and we also saw that the way we choose the next edge to be processed in the generic algorithm gives rise to different algorithms, and we have already discussed one such algorithm, the breadth first search algorithm. So today we talk about another algorithm which is also based on this general algorithm. We call this the depth first search, or DFS in short. The fundamental idea behind the depth first search is, as the name suggests, go as deep down a path as possible and backtrack only when necessary, which means that you backtrack only when you encounter a dead end ahead of you. अगर सामने डेड एंड दिखाई दे जाए तभी आप बैक ट्रैक करेंगे, वरना जिस पाथ को अभी फॉलो करना शुरू किया है उस पर चलते चले जाइए. नाउ दिस आइडिया कैन बी वेल अंडरस्टूड थ्रू द फॉलोइंग सिचुएशन. थिंक ऑफ योर सेल्फ एज कॉट अप इन अ मेज, द वे इट इज शोन इन दिस फिगर. सपोज यू आर कॉट अप इन दिस मेज, तो इस मेज में ये आपका एंट्री पॉइंट है और ये एग्जिट पॉइंट है, और आपको एंट्री से एग्जिट तक का पाथ ढूंढ के निकालना है. ठीक है, ये पजल है आपके सामने. अब सबसे नेचुरल तरीका क्या है इसको सॉल्व करने का? व्हाट कम्स टू योर माइंड फर्स्ट ऑफ ऑल? देखिए, जैसे आपने जब इस पॉइंट पे एंटर किया तो आपके सामने दो रास्ते हैं, या तो आप ईस्ट की तरफ जा सकते हैं यहां से, ठीक है, और या फिर आप साउथ की तरफ जा सकते हैं. इन दोनों में से आप कोई भी एक पाथ अडॉप्ट कर लेंगे. सपोज कीजिए कि आपने डिसाइड किया नीचे की तरफ यानी साउथ की तरफ आने का. अब इस जंक्शन पे आके आपके पास फिर से दो ऑप्शंस हैं, या तो आप ईस्ट वर्ड जा सकते हैं या साउथ की तरफ जा सकते हैं. मान लीजिए फिर से आपने डिसीजन लिया साउथ की तरफ जाने का, सो यू मूव अहेड. नाउ एट दिस जंक्शन देयर इज ओनली वन चॉइस, यू कैन गो टुवर्ड्स द ईस्ट, दैट्स इट. ऑलराइट, सो यू गो टुवर्ड्स द ईस्ट बट यू हिट अ डेड एंड. सो व्हाट वुड यू डू नाउ? यू वुड बैक ट्रैक अलोंग द पाथ दैट यू वर जस्ट फॉलोइंग. ओके, so you go back along the same path until you reach a point that gives you another unexplored option. dekhiye jaise hi aap is junction pe pahunche, aapne realize kiya ki is point pe aapke paas do options the aur unme se aapne abhi tak keval ek hi explore kiya hai. to is point se aap further backtrack nahi karenge, is point se ab aap unexplored option ko explore karne ki koshish karenge. to aap yahan se east ki taraf jayenge, लेकिन यहां पे फिर से आपको डेड एंड मिल जाएगा. सो वंस अगेन यू वुड हैव टू बैक ट्रैक. यू कम बैक ट्रैकिंग ऑल द वे अप टू द स्टार्टिंग पॉइंट, वेयर वंस अगेन यू रियलाइज दैट दिस इज अ पॉइंट वेयर यू हैड मोर देन वन ऑप्शंस एंड यू हैव एक्सप्लोर्ड ओनली वन ऑफ द ऑप्शंस अवेलेबल फ्रॉम दिस पॉइंट. ओके, सो नाउ यू एक्सप्लोर द अदर ऑप्शन विच इज टू गो दिस वे फ्रॉम द स्टार्टिंग पॉइंट. अब यहां से आके इस पॉइंट पे आपके पास फिर से दो ऑप्शंस हैं. सपोज कीजिए आपने ईस्ट की तरफ जाने का डिसीजन लिया और इस पॉइंट पे आके आपके पास फिर से दो ऑप्शंस थे, या तो आप नॉर्थ की तरफ जा सकते थे या साउथ की तरफ. आप साउथ की तरफ आ रहे हैं, यहाँ फिर दो ऑप्शंस हैं आपके पास. आपने इस तरफ जाने का डिसीजन लिया सपोज कीजिए, अब यहाँ पे आपके पास केवल एक ही रास्ता है जो नॉर्थ की तरफ जा रहा है, लेकिन यहाँ पहुँच के आपने रियलाइज किया कि अगला स्टेप आपको एक ऐसे पॉइंट पर ले आता है वेयर यू हैव ऑलरेडी बीन and you would not like to revisit that place. What is the idea in revisiting a place? You would keep on cycling in a loop. So instead of jumping to that position, you would rather backtrack. ab aapne yahan se backtrack karna shuru kiya. kahan tak backtrack karenge aap? keval is point tak. sabse pehle jo aapko aisa point dikhai dega jahan pe aapke paas koi unexplored option hai, wahan tak backtrack karenge. pura piche tak nahi jayenge. तो इस पॉइंट से आपने
ये दूसरा ऑप्शन एक्सप्लोर करना शुरू किया और मान लीजिए कि यहां से आपको बाहर का रास्ता मिल गया। ठीक है, बहुत ही नेचुरल सा सॉल्यूशन दिखाई देता है इस प्रॉब्लम का, मेज प्रॉब्लम का। नाउ व्हाट यू अननोइंगली एंड अप डूइंग हियर इज व्हाट डेप्थ फर्स्ट सर्च इज। इसी स्ट्रेटजी का नाम है डेप्थ फर्स्ट सर्च। हालांकि डेप्थ फर्स्ट सर्च एक ट्रेवर्सल टेक्निक है, उसमें हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक हमने ग्राफ के सभी नोड्स को एक्सप्लोर नहीं कर लिया। जैसे मेज प्रॉब्लम में तो अगर आपको बीच में ही सॉल्यूशन मिल गया यू वुड स्टॉप। द गोल इन द मेज प्रॉब्लम इज नॉट टू एक्सप्लोर ऑल द कॉर्नर्स, राइट। लेकिन स्ट्रेटजी सेम है डीएफएस की और इस मेज प्रॉब्लम में जो अभी आपने स्ट्रेटजी फॉलो की, ये स्ट्रेटजी सेम है। सो लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ डीएफएस वर्क्स थ्रू एन एग्जाम्पल। सो वी विल ट्राई टू रन द डेप्थ फर्स्ट सर्च प्रोसीजर ऑन दिस ग्राफ, दिस गिवन ग्राफ, एंड टू अंडरस्टैंड वेल व्हाट रियली इज हैपनिंग इन द प्रोसीजर वी विल यूज टाइम स्टैम्प्स। तो हर नोड के साथ हम दो टाइम स्टैम्प्स एसोसिएट करेंगे। पहला टाइम स्टैम्प वो होगा जब ये नोड डिस्कवर किया गया और दूसरा टाइम स्टैम्प वो होगा जब ये नोड की पूरी प्रोसेसिंग खत्म हो गई। तो हर नोड के साथ दो टाइम स्टैम्प्स हम एसोसिएट करेंगे। पहला टाइम स्टैम्प होगा जब नोड की डिस्कवरी की गई और दूसरा टाइम स्टैम्प होगा जब उसकी प्रोसेसिंग कंप्लीट हो गई। एंड यू इंक्रीमेंट द टाइम स्टैम्प एवरी टाइम यू डिस्कवर अ न्यू नोड और यू आर डन विद द प्रोसेसिंग ऑफ अ पर्टिकुलर नोड। All right, the timestamp keeps on getting incremented every time one of these two happens. तो मान लीजिए कि हमने node 1 से शुरू किया, ठीक है, DFS procedure जो हमने follow किया, उसका starting point था node number 1. अब इसे हमने timestamp दे दिया 0. अब node number 1 पे खड़े होके आपके पास कितने options हैं, कितने paths available हैं आपके पास? दो options हैं, या तो आप 1 और 2 के बीच की edge को follow कर सकते हैं और या फिर 1-3 एज को फॉलो कर सकते हैं। तो मान लीजिए कि हमने डिसाइड किया इस एज को फॉलो करना। सो यू गो डाउन दिस पाथ एंड यू रियलाइज दैट एट द अदर एंड ऑफ दिस एज देयर इज अ न्यू नोड व्हिच हैज नॉट येट बीन डिस्कवर्ड। यू एंड अप डिस्कवरिंग द नोड नंबर 2 देयरफॉर। तो इसलिए 2 का जो डिस्कवरी वाला टाइम स्टैम्प हो गया वो हो गया 1, क्योंकि आपने टाइम स्टैम्प को इंक्रीमेंट कर दिया। आपको एक नया नोड मिल गया तो आपने टाइम स्टैम्प को इंक्रीमेंट कर दिया। तो नोड नंबर 2 के साथ उसका जो डिस्कवरी वाला टाइम स्टैम्प है उसकी वैल्यू हो गई 1। टाइम 1 पे नोड 2 को डिस्कवर किया गया। अब नोड 2 पे आपके पास 3 ऑप्शंस हैं, 2-4, 2-5 एंड 2-3। आपने इनमें से कोई भी एक फॉलो करना है। स्ट्रेटजी क्लियर है सबको? देखिए, अब आप ब्रेथ फर्स्ट सर्च नहीं कर रहे, आप डेप्थ फर्स्ट सर्च कर रहे हैं। तो जो एक पाथ आपने फॉलो करना शुरू किया है उस पर ही आप चलते चले जाएंगे जब तक एक डेड एंड नहीं आ जाता। तो 2 से लौटकर हमें ऊपर नहीं जाना अभी। अगर मुझे 2 से आगे नया रास्ता दिखाई दे रहा है देन आई विल कीप वॉकिंग डाउन द सेम पाथ। लेकिन मेरे पास ऑप्शंस हैं 2 के आगे, 3 ऑप्शंस हैं। तो मान लीजिए मैंने 2-3 एज को फॉलो करने का डिसीजन लिया और इसकी वजह से नोड 3 डिस्कवर हो गया। तो 3 के साथ कौन सा टाइम स्टैम्प एसोसिएट हुआ? 2। इसकी डिस्कवरी का टाइम स्टैम्प हो गया 2। अब 3 से हमारे पास फिर से 3 ऑप्शंस हैं, 3-7, 3-8 एंड 3-5। सपोज आई गो डाउन दिस पाथ 3-5, सो आई एंड अप डिस्कवरिंग द नोड 5 एंड दिस गेट्स अ टाइम स्टैम्प ऑफ 3। अब भी हमारे पास डेड एंड नहीं आया। अच्छा, यहां पे एक एज और है, ये 4 और 5 के बीच में भी एज है। सपोज कीजिए ये है हमारा कंप्लीट ग्राफ, तो अभी भी हमारे पास डेड एंड नहीं आया है। वी स्टिल हैव मोर ऑप्शंस, वी कैन कंटिन्यू टू गो डाउन द सेम पाथ। 5 से हमारे पास टोटल 3 ऑप्शंस हैं, 5-2, 5-4 एंड 5-6। बट इज 5-2 रियली एन ऑप्शन? नो, बिकॉज दैट डजंट टेक यू टू एन अनएक्सप्लोर्ड नोड। ऑलराइट, तो आप 5-2 वाला जो पाथ है उसे तो फॉलो करेंगे ही नहीं। इसका मतलब एक पहला थंब रूल हमें जो मिला वो ये मिला दैट यू एक्सप्लोर अ नोड ओनली इफ इट इज अनएक्सप्लोर्ड। किसी एक्सप्लोर्ड नोड को रिविजिट नहीं करेंगे आप। तो इसका मतलब 5 से हमारे पास, नोड नंबर 5 से हमारे पास 2 ऑप्शंस हैं केवल, 5-4 और 5-6। सपोज कीजिए हमने 5-4 को चूज किया और इससे नोड नंबर 4 की डिस्कवरी हो गई और इसे टाइम स्टैम्प मिला 4।
अब बताइए फोर के आगे क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं हमारे पास, फोर फाइव और फोर टू। लेकिन फोर टू तो वैसे ही हमारे पास ऑप्शन नहीं है क्योंकि दैट टेक्स अस टू एन ऑलरेडी डिस्कवर्ड ऑलरेडी एक्सप्लोर्ड नोड, और फोर फाइव जो एज है वो तो हमें उसी नोड पे वापस ले जाएगी जिससे हम फोर तक आए थे। तो इसका मतलब आपके पास डेड एंड आ गया है और अभी तक आपने ग्राफ के सभी नोड्स को एक्सप्लोर नहीं किया। सो व्हाट वुड यू डू, यू वुड बैक ट्रैक नाउ, एंड बैक ट्रैक अलोंग व्हाट, आप फोर टू एज को यूज नहीं करेंगे, उसे बैक ट्रैकिंग नहीं कहते। बैक ट्रैकिंग हमेशा उसी एज से होती है जिस एज को यूज करके आप इस नोड तक पहुंचे थे, ठीक है। तो हमें दूसरा थंब रूल ये मिला दैट वी बैक ट्रैक फ्रॉम अ नोड अलोंग द सेम एज दैट वाज टेकन टू रीच द नोड। जिस एज को यूज करके आप किसी नोड तक पहुंचे थे उस नोड से बैक ट्रैक करने के लिए भी उसी एज का इस्तेमाल करेंगे, और इसका मतलब ये हुआ कि इसी 4-5 एज को यूज करके आपने बैक ट्रैक किया और आप नोड नंबर 5 पे वापस आ गए। अब नोड नंबर 5 तक आप पहुंचे थे 3-5 एज को यूज करके, लेकिन जब आप 5 पे खड़े हैं तो आपको ये डिसीजन लेना है कि क्या हमें फर्दर बैक ट्रैक करना है या 5 पर कोई ऐसी ऑप्शन है जो अभी तक हमने एक्सप्लोर नहीं की। क्योंकि अगर 5 पे कोई अनएक्सप्लोर्ड ऑप्शन है तो आप फर्दर बैक ट्रैक नहीं करेंगे। तो बताइए यहां से क्या करना चाहिए अब हमें, 5 से आपको 6 पे जाना चाहिए। अच्छा एक पॉइंट जो मैंने मिस कर दिया, जब आपको नोड नंबर 4 पे डेड एंड मिल गया तो नोड नंबर 4 की प्रोसेसिंग कंप्लीट हो गई। तो अब आप टाइम स्टैम्प को इंक्रीमेंट करेंगे और नोड नंबर 4 के साथ उसका फिनिशिंग वाला टाइम स्टैम्प एसोसिएट कर देंगे जो हो जाएगा 5, ठीक है। अब आप 5 पर जब लौट कर आए तो आपने रियलाइज किया कि 5 पर अभी एक अनएक्सप्लोर्ड ऑप्शन है, और जब तक कोई अनएक्सप्लोर्ड ऑप्शन बचा है तब तक 5 की प्रोसेसिंग खत्म नहीं होगी। नोड नंबर 5 की प्रोसेसिंग अभी खत्म नहीं हुई क्योंकि अभी तो आगे काम बचा है, यहां से और ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो इसलिए आपने नोड नंबर 6 को एक्सप्लोर किया और नोड नंबर 6 का डिस्कवरी टाइम हो गया 6। अब 6 के आगे क्या ऑप्शंस हैं हमारे पास, 6 के आगे डेड एंड है, यहां से आप फर्दर कहीं नहीं जा सकते। तो इसका मतलब इसकी प्रोसेसिंग खत्म हो गई और इसका टाइम स्टैम्प क्या हो गया, फिनिशिंग टाइम स्टैम्प 7। अब यहां से आप बैक ट्रैक करेंगे 5-6 एज के अलोंग टू कम बैक टू नोड नंबर 5 वंस अगेन। अब बताइए अब क्या 5 पर और ऑप्शंस अवेलेबल हैं, अब 5 पे और कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, आपको यहां से बैक ट्रैक ही करना पड़ेगा उस एज को यूज करके जिसे आपने यूज किया था 5 तक पहुंचने के लिए। लेकिन बैक ट्रैक करने से पहले आप इसका टाइम स्टैम्प अपडेट करके जाएंगे, उसकी वैल्यू हो जाएगी 8। टाइम 8 पे ये खत्म हो गया इसका प्रोसेसिंग। अब आपने 3-5 एज को फॉलो किया 5-3 की डायरेक्शन में, यानी आपने बैक ट्रैक किया 5 से और आप नोड नंबर 3 पे आ गए। अब बताइए 3 से और क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं आपके पास, 7 and 8, दीज आर दी ओनली टू ऑप्शन अवेलेबल टू यू। सो सपोज आई गो डाउन 3-7, सो 7 को कौन सा टाइम स्टैम्प मिला, 9, और 7 के बाद अब हमारे पास एक ही ऑप्शन है 8, तो 8 का टाइम स्टैम्प हो गया 10, और इसके साथ ही 8 की प्रोसेसिंग भी खत्म हो गई, तो 8 का फिनिशिंग टाइम स्टैम्प हो गया 11। आपने 8 से बैक ट्रैक किया 7 पे और 7 का फिनिशिंग टाइम स्टैम्प हो गया 12। आपने 7 से भी बैक ट्रैक किया 3 पर आने के लिए और इसके साथ ही 3 का भी प्रोसेसिंग कंप्लीट हो गया, तो इसका टाइम स्टैम्प हो गया 13। वंस अगेन यू बैक ट्रैक फ्रॉम 3 टू रीच 2 and you realize that the processing of 2 has also finished, so this gets a timestamp of 14, and then finally you reach the node from where you started, node number 1, iski processing bhi complete ho gayi aur isko timestamp mila 15. Is the procedure clear? Okay, so now carefully observe the edges followed during DFS. ye jo green edges hain inko dhyan se observe kijiye और ये बताइए कि ऐसी कितनी एजेस हैं, कितनी एजेस को यूज किया गया डीएफएस प्रोसीजर के दौरान, 7 एजेस। सो कैन यू टेल मी द नंबर ऑफ एजेस विद रिस्पेक्ट टू द नंबर ऑफ नोड्स इन द इनपुट ग्राफ, व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ नोड्स इन द गिवन ग्राफ,
The total number of nodes is 8. And you are telling me that there are 7 many green edges. 7 green edges are there. Which means that during the DFS procedure, 7 edges were followed. Alright. So, n minus 1 edges are followed during the DFS procedure. क्या ये केवल एक कोइंसिडेंस है इस एग्जाम्पल के लिए या आपको लगता है कि हर बार n माइनस वन एजेस फॉलो की जाएंगी? हर बार n माइनस वन एजेस होंगी. कैन यू जस्टिफाई योर आंसर? एब्सोल्यूटली, दैट्स द राइट आंसर. सो व्हाट ही सेइंग इज दैट यू कैन एसोसिएट अ यूनिक एज विद एवरी नोड. कौन सी एज? जिस एज को यूज करके आप इस नोड तक पहुंचे थे और आपने यहां से बैक ट्रैक किया था. किसी नोड से बैक ट्रैक भी आप सेम एज को यूज करके ही कर रहे हैं. तो हर नोड के साथ, ग्राफ के हर नोड के साथ आप एक यूनिक एज एसोसिएट कर सकते हैं. वो एज जो आपको इस नोड तक लेकर आई थी और इसी एज को यूज करके आपने इस नोड से बैक ट्रैक भी किया था. अब ये बात सभी नोड्स के लिए ट्रू है केवल एक को छोड़ के, जो आपका स्टार्टिंग नोड है. क्योंकि स्टार्टिंग नोड तक आने के लिए आपने किसी एज की मदद नहीं ली थी. दैट इज वेयर यू स्टार्टेड द प्रोसीजर, राइट? सो फॉर ऑल बट वन नोड्स, ये एक्सेप्शन कौन सा है? द स्टार्टिंग नोड. फॉर ऑल बट वन नोड्स देयर एग्जिस्ट्स अ यूनिक एज अलोंग विच दिस नोड वॉज डिस्कवर्ड एंड बैकट्रैक्ड फ्रॉम. तो एन माइनस वन नोड्स के साथ आपने एक यूनिक एज एसोसिएट की है, इसलिए एन माइनस वन एजेस को फॉलो किया गया है. नाउ टेल मी, लुक एट दीज एजेस वंस अगेन एंड टेल मी, डू दीज एजेस फॉर्म अ कनेक्टेड सबग्राफ? Yes, they do form a connected subgraph, right? हमेशा क्यों आप कह सकते हैं कि connected subgraph बनेगा? Because you could visit all the nodes of the graph following only these edges. अगर ये edges connected subgraph नहीं बना रही होती तो कोई ना कोई node छूटना चाहिए था ना. ऐसा नहीं possible था उस case में कि आप सभी nodes को explore कर पाते केवल इन्हीं edges को use करके. अगर आप ऐसा कर पा रहे हैं, इसका मतलब ही ये है कि ये एजेस एक कनेक्टेड सबग्राफ बना रही हैं. ये पॉइंट क्लियर है सबको? तो अब ये बताइए कि व्हाट काइंड ऑफ अ स्ट्रक्चर इज अ कनेक्टेड स्ट्रक्चर ऑन एन नोड्स हैविंग एन माइनस वन एजेस. आपने ये देख लिया कि ये एजेस एक कनेक्टेड सबग्राफ बना रही हैं और एन माइनस वन ऐसी एजेस हैं. तो ऐसे स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं? करेक्ट. सो दीज एजेस फॉर्म अ ट्री. The edges followed during the DFS procedure, they form a tree and we call it a DFS tree, a depth first search tree. So, चलिए अब closely observe करते हैं कि exactly कैसा tree बनाया है हमारी algorithm ने. देखिए हमारा tree कुछ ऐसा है. ये हम DFS tree की बात कर रहे हैं. Tree कुछ इस तरह से बना. सबसे पहले node 1, node 1 के through आप पहुंचे node 2 तक, उसके बाद नोड 3, देन नोड 5, देन नोड 4, उसके बाद 4 से आपने बैक ट्रैक किया था, फिर 5 से आप 6 तक पहुंचे थे. तो 5 से एक और ब्रांच निकलेगी जो नोड 6 तक लेके जा रही है. 5 6 एज भी ट्री का हिस्सा है, ग्रीन एज है वो. उसके अलावा 3 से आप 7 तक पहुंचे और 7 से 8 तक. तो ये स्ट्रक्चर है आपके ट्री का. और साथ में नोड्स के टाइम स्टैम्प भी लिख लेते हैं क्लैरिटी के लिए. सो दिस इज 0/15, दिस इज 1/14, देन 2/13, 3/8, 4/5, देन 6/7, 9/12 एंड 10/11. अब आप बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन कीजिए यहाँ पे. आप किसी भी एंसेस्टर और डिसेंडेंट को देखिए, किसी भी पेयर ऑफ एंसेस्टर डिसेंडेंट को देखिए. आप ऑब्जर्व करेंगे कि एंसेस्टर का जो डिस्कवरी टाइम है दैट इज स्मॉलर देन द डिस्कवरी टाइम ऑफ डिसेंडेंट इन द ट्री. व्हेन आई से एंसेस्टर एंड डिसेंडेंट, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस हायरार्किकल रिलेशन इम्पोज्ड बाय द डीएफएस ट्री. ओके, डीएफएस ट्री से जो हायरार्किकल स्ट्रक्चर इम्पोज हुआ है उसके कॉन्टेक्स्ट में हम एंसेस्टर और डिसेंडेंट कह रहे हैं. तो किसी भी एंसेस्टर का डिस्कवरी टाइम डिसेंडेंट के डिस्कवरी टाइम से छोटा है, डिसेंडेंट का जो डिस्कवरी टाइम है वो उसके फिनिश टाइम से छोटा है, और डिसेंडेंट का फिनिश टाइम फर्दर इट इज स्मॉलर देन द फिनिश टाइम ऑफ द एंसेस्टर. क्या ये पैटर्न आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं पूरे ट्री में?
पहले एंसेस्टर डिस्कवर हुआ, फिर उसका डिसेंडेंट डिस्कवर हुआ, फिर डिसेंडेंट फिनिश हुआ, उसकी सारी प्रोसेसिंग खत्म हो गई पहले डिसेंडेंट की, उसके बाद एंसेस्टर की प्रोसेसिंग खत्म हुई। देखिए हमारी स्ट्रेटजी भी अगर आप याद करें तो ऐसी ही थी। जब हम बैक ट्रैक कर रहे थे मेज में तो हमने क्या कहा था कि केवल वहां तक बैक ट्रैक करिए जहां तक आपको कोई और ऑप्शन नहीं नजर आ जाता। अगर मुझे एक कदम पीछे जाके ऐसा लगा कि यहां से एक और अल्टरनेटिव था जो मैंने अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया, तो आप फर्दर पीछे नहीं जाएंगे। केवल एक ही कदम पीछे जाके आप देखेंगे कि ये इसकी प्रोसेसिंग पूरी कर ली जाए, यहां से जितने भी ऑप्शंस अवेलेबल थे उन सबको पहले एक्सप्लोर कर लिया जाए। जब ये क्लोज हो जाएगा फिर आप एक लेवल और ऊपर जाएंगे वापस। तो इसका मतलब ये है ना कि एंसेस्टर की फिनिशिंग टाइम जो होगा, एंसेस्टर जो खत्म होगी उसकी प्रोसेसिंग, वो हमेशा डिसेंडेंट के बाद खत्म होगी। क्लियर है ये पॉइंट? देखिए जैसे यहां पे अगर हम बात करें 3 और 5 के बारे में, सपोज कीजिए नोड 3 और नोड 5 को हम देख रहे हैं, तो 5 के बाद जब आप 4 पे आए और आपको डेड एंड मिल गया, आप लौट कर 5 पर आए और आप यहीं रुक गए, पहले आपने 3 पे जंप नहीं किया, पहले आपने देखा कि क्या 5 पर कोई और ऑप्शंस तो नहीं है। 5 के सभी ऑप्शंस को जब आपने एक्सप्लोर कर लिया और इसकी फिनिशिंग को क्लोज कर दिया, सॉरी इसकी प्रोसेसिंग को क्लोज कर दिया, उसके बाद आपने 3 पे बैक ट्रैक किया, तो इसका मतलब 3 की प्रोसेसिंग 5 के बाद खत्म होगी। इज दिस अंडरस्टूड? ओके, सो नाउ टेल मी, इज दिस डीएफएस ट्री यूनिक? क्या एक ही डीएफएस ट्री बन सकता है? देखिए ग्राफ को आप डीएफएस एल्गोरिदम को ही यूज करते हुए कुछ दूसरे तरीके से भी एक्सप्लोर कर सकते थे। नोड्स को किसी और ऑर्डर में भी आप एक्सप्लोर कर सकते थे। फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है कि आप 1 से 2 पर आते, 2 से 4 पर आते, 4 से 5 पर आते, 5 से 6, फिर आप बैक ट्रैक करते 5 से 3, 3 से 7 और फिर 7 से 8। ये सीक्वेंस भी हो सकता था, ठीक है? तब आपके पास एक अलग डीएफएस ट्री बनता। वो कैसा होता डीएफएस ट्री? 1, then 2, 4, 5, 6 and then you would have backtracked to 5, 3 here and then 7 and 8. This is what the DFS tree would have looked like. इसका मतलब DFS trees multiple generate हो सकते हैं। वो आपके decision पे depend करेगा कि किसी भी point of time पे जब आपके पास multiple options थे तो आपने क्या choose किया, उसके ऊपर based आपका DFS tree बनेगा। अच्छा, आपको याद है कि breadth first search में भी एक tree बना करता था। DFS tree का concept याद है? सपोज कीजिए इसमें मैंने BFS एल्गोरिदम अप्लाई की होती तो क्या होता, किस तरह का ट्री बनता? नोड 1 से आप सबसे पहले 2 और 3 को डिस्कवर करते, यानी 1 से आप जितने भी नोड्स को डिस्कवर कर सकते हैं आप उन्हें 1 से ही डिस्कवर करते। फिर 2 से आप जाते प्रोबेबली 4 और 5 पर, 3 से 7 और 8 पर, और फाइनली 5 से आप 6 को एक्सप्लोर करते। या एक ऑप्शन इसमें यह भी हो सकता था, देखिए BFS ट्री भी यूनिक नहीं है, यहां पे भी आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस हो सकते हैं, ठीक है? तो BFS ट्रीज भी एक से ज्यादा जनरेट हो सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन विच चॉइस यू मेक एट एनी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम। व्हेनेवर यू हैव मल्टीपल चॉइसेस टू चूज फ्रॉम, मल्टीपल ऑप्शंस टू चूज फ्रॉम, योर चॉइस वुड डिटरमिन द BFS ट्री जनरेटेड। तो ये भी हो सकता था कि आप 1 के बाद 2 पर जाते और 3 पर जाते, 2 से आप केवल 4 को एक्सप्लोर करते, या ऐसे कहना चाहिए कि आप 2 की जगह पहले 3 को एक्सप्लोर करते और 3 से आप 5, 8 और 7 इन तीनों को एक्सप्लोर कर लेते, उसके बाद आप 2 पे जंप करते तो आपके पास केवल एक ही नोड बचता 2 से एक्सप्लोर करने के लिए, 4। फाइनली आप 5 से 6 पर जाते, ये भी पॉसिबल था। सो हाउ डू DFS एंड BFS कंपेयर? See, the biggest similarity in the two algorithms is that both BFS and DFS build the connected component containing S. ये काम तो दोनों ने ही किया है। However, they do it in different orders. अब क्योंकि दोनों ही S का connected component discover कर रही हैं, इसका मतलब वो दोनों ही same set of nodes को visit कर रही हैं। S के connected component में जो nodes हैं, वो तो fixed हैं।
अगर दोनों ही एल्गोरिदम्स ने एस के कनेक्टेड कंपोनेंट को डिस्कवर किया है तो इसका मतलब दोनों ने सेम सेट ऑफ नोड्स को विजिट किया, लेकिन डिफरेंट ऑर्डर में विजिट किया। दूसरी सिमिलैरिटी ये है कि दोनों ही एल्गोरिदम्स ने ट्रीज प्रोड्यूस किए, लेकिन दोनों के ट्रीज का स्ट्रक्चर काफी डिफरेंट है। देखिए, यूनिक तो ना डीएफएस ट्री है और ना बीएफएस ट्री है, लेकिन अगर आप फंडामेंटली देखें उन ट्रीज को जो ये दोनों एल्गोरिदम्स प्रोड्यूस करती हैं, तो आपको दोनों के स्ट्रक्चर में काफी डिफरेंस दिखाई देगा। देखिए, डीएफएस ट्री कैसे हैं। द डीएफएस ट्रीज टेंड टू बी नैरो एंड डीप, इज दैट राइट? बिकॉज यू टेंड टू गो डाउन अ पाथ एज डीप एज पॉसिबल। लेकिन बीएफएस ट्रीज कैसे होंगे? बीएफएस ट्रीज में रूट टू लीफ पाथ वुड बी एज शॉर्ट एज पॉसिबल, तो इसलिए ये ब्रॉड ज्यादा होंगे। बीएफएस ट्रीज नैरो होंगे, जबकि बीएफएस ट्रीज वुड टेंड टू बी ब्रॉड। सो वील कंटिन्यू टू टॉक अबाउट द डीएफएस एंड बीएफएस ट्रीज, एंड वील टॉक मोर अबाउट डीएफएस एल्गोरिदम एज सच इन द नेक्स्ट क्लास। ओके, थैंक यू।